अकबर। ये जी शावलर बैठा हुआ है इस वक्त 35 यार्ड पे। ये जिसको जिसको शॉट लग गई है अल्हम्दुलिल्लाह। अब अगर भाई छड़ा देना बिस्मिल्लाह। पर ये जी शावलर को डेड शॉट लग गया। इसको अब निकालता हूँ जाके अंदर से। ये जी अभी भी हमने यहाँ से शावलर मारा पूरे 35 यार्ड से। ये मेल था, अभी मतलब इसके जो है ना पर कंट्रास्ट वगैरह आ रहा था। तो ये जी माशाल्लाह यहाँ से हमने अभी भी शिकार किया। देखा था तो मैं तो ये बकर भाई भागे है कि चलो ना गन ले के आके ना इसको मारते हैं। इसका मुंह देखें जी आगे।